नमस्कार दोस्तों, बाजार ज्ञान 225 में आपका स्वागत है। आज एक बार फिर से मैं आपके सामने एक वीडियो लेके आया हूँ। तुलसी का पानी पीने के फ़ायदे। तुलसी का पानी पीने के क्या फ़ायदे हैं, ये आज का हमारा टाइटल है। इसके बारे में आज हम जानेंगे। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रोज़ सुबह खाली पेट पिए तुलसी का पानी, कई बीमारियां रहेंगी दूर, सेहत को मिलेंगे 5 कमाल के फायदे। क्या आप जानते हैं तुलसी का पानी आपकी सेहत के लिए कितने फायदेमंद है? जी हाँ, तुलसी के पत्ते कई औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं। अगर इन्हें पानी में उबाल कर रोज़ सुबह पिएं तो आपकी सेहत में काफ़ी सुधार हो सकता है, काफ़ी बेनिफिट मिल सकते हैं। अगर आप रोज़ सुबह तुलसी का पत्ते पानी में उबाल कर पिएं तो आपके कई सारे फायदे आपको मिलेंगे। तुलसी के पत्तों में कई औषधीय गुण होते हैं। इसके पत्तों को उबालकर पीने से सेहत में काफ़ी सुधार होता है। तुलसी का पानी कई बीमारियों से बचाव में भी मदद करता है। तुलसी के पत्ते में कितने औषधीय गुण छिपे होते हैं, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि सर्दियों में आयुर्वेद में इसका इस्तेमाल होता है। तुलसी के पत्ते हमें कई बीमारियों से बचाने और हमारे स्वास्थ्य को बेहतर बताने में मदद करता है। जैसे सबसे पहला है पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है, दूसरा है इम्यूनिटी बढ़ाने में सहायक, तनाव और एंजाइटी को कम करता है, डिटॉक्सिफिकेशन में मददगार है, वजन घटाने में सहायक है। तो चलिए हम एक एक करके इसको देखते हैं। सबसे पहले पाचन तंत्र को मजबूत कैसे बनाता है। पाचन तंत्र को मजबूत कैसे बनाता है ये चीज़ हम देखेंगे। तुलसी में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं जो पाचन संबंधी समस्याओं को दूर करते हैं। सुबह खाली पेट तुलसी का पानी पीने से गैस, एसिडिटी, कब्ज और अपच जैसी समस्याएं कम होती हैं। ये डाइजेस्टिव एंजाइम्स को एक्टिव करता है जिससे खाना आसानी से पचता है और पेट की सेहत अच्छी रहती है। अब हम आते हैं इम्यूनिटी बढ़ाने में सहायक। तुलसी विटामिन सी, जिंक और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है जो इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाते हैं। नियमित रूप से तुलसी का पानी पीने से शरीर की बीमारियों से लड़ने की क्षमता बढ़ती है जिससे सर्दी, जुकाम, वायरल इन्फेक्शन और मौसमी बीमारियों का खतरा कम हो जाता है। देखो दोस्तों, अगर आप तुलसी का उबला हुआ पानी पीते हैं डेली तो इसमें से जो ये सर्दी, जुकाम, वायरल इन्फेक्शन, जितने भी मौसमी बीमारी हैं सब ये कम हो सकता है। तनाव और एंजाइटी को कम करता है। तुलसी को एक एडेप्टोजेनिक हर्ब माना जाता है जो स्ट्रेस और एंजाइटी को कम करने में मदद करती है। इसका पानी पीने से कोर्टिसोल हार्मोन का लेवल कम हो जाता है और मन शांत रहता है। ये मूड को बेहतर बनाने और मानसिक थकान को दूर करने में भी सहायक है। इसके लिए 5 से 6 तुलसी के पत्तों को 1 गिलास पानी में उबालकर छान लें और गुनगुने पिए। नियमित रूप से इस पानी को पीने से आप कई स्वास्थ्य समस्याओं से बच सकते हैं। मतलब 5 से 6 तुलसी के पत्तों को 1 गिलास पानी में उबाल लें और छान लें, गुनगुना ही पिए। नियमित रूप से पिए तो इसका फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। डिटॉक्सिफिकेशन में मददगार है। तुलसी का पानी शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में मदद करता है। ये लीवर और किडनी को साफ करके उनके फंक्शन को बेहतर बनाता है। सुबह खाली पेट इसे पानी को पीने से शरीर के अंदर से डिटॉक्स करती है और स्किन भी ग्लोइंग बनती है। और है लास्ट में हम आते हैं वजन घटाने में सहायक।
अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो तुलसी का पानी एक नेचुरल तरीका है। ये मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है और फैट बर्न करने में मदद करता है। इसके अलावा ये शरीर में जमा टॉक्सिन्स को बाहर निकालकर वेट लॉस प्रक्रिया को तेज करता है। इतने सारे फ़ायदे हैं दोस्तों, तुलसी का पानी उबाल कर पीने से बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो हमें आज से ही स्टार्ट कर देना चाहिए। 4 से 6 पत्ते तुलसी लेके पानी में उबाल कर और गुनगुना नियमित रूप से पिएं तो ये सब फ़ायदे आपको मिलेंगे। और ये जो वायरल फीवर है, सर्दी जुकाम, ये वीकनेस, ये सब दूर हो जाएंगे। और हमारा डॉक्टर के पास जो हम जाते हैं और जो पैसा लगता है वो भी बचना चालू हो जाएगा। तो आज से ही आप चालू कर दीजिए, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। मैं भी चालू कर दिया हूँ और इसका फ़ायदा मिलना चालू हो गया है, इसलिए मैं ये सजेस्ट करता हूँ कि आप लोग भी पीना चालू कर दें। धन्यवाद। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को या रिश्तेदारों को वीडियो शेयर करें ताकि उनको भी इस वीडियो का फ़ायदा मिल सके। धन्यवाद।